आज बिहार के करीब 9 करोड़ जरूरतमंदों को मुफ्त राशन मिल रहा है और मोदी की गारंटी है अगले 5 साल भी मिलता रहेगा। इस देश में किसानों को 5 किलो अनाज के लिए लाइन में लगा दिया गया है। ये शर्म की बात है। इसे शर्म न करके उपलब्धि गिनाया जा रहा है कि मैं 5 किलो राशन दे रहा हूँ। इससे शर्म की बात क्या हो सकती है? मेरी जिम्मेदारी मेरी फैमिली को है। क्या अगर हम ये उठ के कहें मैं अपने परिवार को 5 किलो राशन देता, कोई हमको अच्छा कहेगा? लेकिन इस देश में इसको उपलब्धि गिना जाता है। आपको मानसिक